Hello guys, welcome back to our channel. Today is day 3 and we are flying from Ho Chi Minh City to Da Nang. तो अभी हम पहुंचे हैं Da Nang। यहाँ पे टेम्परेचर है 34 डिग्री सेल्सियस और अभी हम कैब बुक करके अपने होटल जा रहे हैं। बजट पहले सोएंगे और फिर अपना देखते हैं क्या प्लान बनता है। तो ये रहा बाथरूम, वहाँ पे टब भी है और ये रहा रूम का व्यू। पहले में 2 अलग अलग बेड थे, यहाँ पे डबल बेड और एक सिंगल बेड भी दे रखा है। ठीक है, चलेगा। और भाई साहब ये 11th फ्लोर पे है तो यहाँ पे थोड़ा सिटी का व्यू अच्छा दिख रहा है। और हमारे होटल से बीच भी काफ़ी पास है, जैसे कि आप देख सकते हो। अभी हम निकले हैं 5:30 बजे हुए। पहले हम एक इंडियन रेस्टोरेंट ढूंढे वहाँ पे जाकर खाना खाएंगे। उसके बाद हम बीच, हमारे होटल के पास बीच ही जो मैंने फोटो दिखाई थी, वहाँ पे जाके घूम के आएंगे। और मौसम लकीली बहुत अच्छा हो रखा है तो हमें बहुत अच्छा लगा। वो रहा हमारा होटल। मेरी फेवरेट जगह और रास्ता मेरे को कितना अच्छा लग रहा है। सो आज का दिन इट वॉज मोर काइंड ऑफ अ रिलैक्सिंग वन बिकॉज हम ट्रैवल ही कर रहे थे। वी चेक आउट फ्रॉम हो ची मिन्ह सिटी एट 8 AM, देन वी हैड अ फ्लाइट टू Da Nang। वी चेक इन Da Nang अराउंड 1:30 PM। उसके बाद हम सो गए थे। वी टुक एम्पल अमाउंट ऑफ रेस्ट एंड देन वी केम आउट एट 5:30 टू हैव सम प्रॉपर इंडियन फूड। And now as you can see, it's almost night time and we are liking it because we were like so tired and we really wanted to have a peaceful time, and this is what we really wanted. You know, you have the beach, you have a good ambience, you have a good vibe, and loving it. हमारा 15,000 का पानी। Good morning, Da Nang. तो आज है day 4 and we are going to Bana Hills. तो ये आ गई हमारी कैब Bana Hills के लिए। थोड़ा पंकज टिकट खरीदते हुए। And from here, you walk to Flower Garden, Boy Cellar, and Pagoda. Okay. Yeah. So you come back here. Okay. Come back here. Not the cable car. Uh-huh, Not the cable car. Only 3 minutes. Okay, Yeah. okay. So French Village. French Village. On the restaurant here. Okay. Yeah. तो अभी हम जा रहे हैं अपने केबल कार स्टेशन की तरफ। हमने टिकट ले ली, $32 की एक टिकट पड़ी हमें। हमने मैप लिया हुआ है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें घूमने के लिए दी हुई है, तो हमें कंफ्यूज ना होते, हम मैप लेके ही घूमेंगे। तो चलते हैं।
एक अच्छी बात आज आने का ये है कि हमें बिल्कुल भीड़ नहीं मिली है, मतलब जितना हमने हाँ बहुत सारी वीडियोस देखी थी और सब बस यही शिकायत आ रही थी, बहुत भीड़ है तो हम देश में आए थे और एक बात तो ये है कि इतने सारे लोग हमें घूर रहे हैं, हम क्या बात कर रहे हैं उनको समझ में नहीं आ रहा, वो क्या बोल रहे हैं हमें समझ में नहीं आ रहा, लेकिन सही है, स्वीट है। हाय, केबल कार स्टेशन। So this cable car is the world's longest cable car, a single cable car, और हम इसमें बैठे हैं। It feels like so good। नीचे आप अगर देखोगे तो बाप रे, देखने में तो डराना नहीं लग रहा, but it feels so good। हमें ऐसा लगा था कि हम जब पहुंचेंगे पहले इतनी गर्मी है, 34 डिग्री गर्मी चल रही है यहाँ पे, और मुझे लगा बहुत भीड़ होएगी, लाइन में खड़ा रहना पड़ेगा, बाहर सूरज में घूमना पड़ेगा, बट भीड़ तो बिल्कुल नहीं है, बस थोड़ा वॉक करना पड़ा, वो अलग बात है। मतलब यहाँ हर तरफ से केबल कार दिख रही है, वहाँ पे केबल कार है, एक हम बैठे हुए, एक ये आ रही, और फिर नीचे, और फिर उस तरफ भी केबल कार जा रही है। देखो कितनी सारी केबल कार है, कितने सारे रास्ते हैं। वहाँ पे देखो फ्रेंच कॉलोनी, वो सब हमें ना वहाँ जाना है, उस ऊपर, मतलब आधा रास्ता शायद हमने कवर किया होगा। और ये देखो कहाँ से चालू किए थे और कहाँ तक जाना है। तो मस्त लग रहा है यहाँ पे आके, कुछ ठंडा ठंडा, और कितना अच्छा इंजन है। हमें ऐसे लग रहा है कि किसी ने बाहर एसी चलाया हो, मतलब धूप भी है और इतना ठंडा है। ये जगह सबसे बेस्ट है। एक कैफे मिल गया, हमने वहाँ पे पिज़्ज़ा ऑर्डर किया है, पास्ता ऑर्डर किया है, और फिर ड्रिंक्स ऑर्डर की है। फाइनली हमारा खाना आ गया। एक तो मैंने ऑलमोस्ट ताक ही देखा, बहुत भूख लग रही थी। एक चीज़ जो बहुत देखने को मिलेगी यहाँ पे वो है रेस्टोरेंट्स, मतलब इतने सारे रेस्टोरेंट्स और कैफे है ना कि बस भरा ही पड़ा है। Over here, we just opened a few months ago. Okay, It's all about just like playing games, like skill games, and if you win, you got like these toy home. okay. बाय, नाइस मीटिंग यू, बाय। मैं ये कह रहा था कि यहाँ बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, मतलब बच्चे यहाँ पे आकर खूब एंजॉय कर सकते हैं। सिर्फ बच्चे, सब लोग एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए अजीबोगरीब खेल रखे हुए हैं यहाँ पे, और बहुत ही अच्छे अच्छे।
वैसे लगा कि हम किसी भूल भुलैया में गुम हो चुके हैं। मैप यूज़ कर रहे हैं ओल्ड डेज की तरह। कि मतलब पुराना पुराना दिखे। तुम्हारी दुकान है और तुम बारटेंडर। तो अभी फिर से हम केबल कार में अकेले ही सफ़र कर रहे हैं। अभी हम जा रहे हैं हमारी पार्किंग की तरफ। हमारा सफ़र यहाँ ख़त्म हो चुका है। काफ़ी सारी जगह देखने को मिली। एक्चुअली आपको पूरा दिन चाहिए। ये कितने 8 से 5 बजे तक खुला रहता है। आपको मतलब पूरी तैयारी के साथ आना होगा यहाँ पे। मेक श्योर यू कैरी योर ओन वाटर बॉटल, और इसमें पानी बहुत महंगा है यहाँ पे। और आपको कई बार अलग अलग केबल कार से ट्रैवल करना होता है यहाँ से वहाँ पे। तो हमने भी 3-4 बार चेंज किए। बहुत मजा आया। ये सबसे बेस्ट पार्ट है दनांग का। काफी मजा आया। एक और चीज है, वो है मार्बल माउंटेन। वो हम कल कवर करेंगे। अभी तो इसे दिखाने के लिए कुछ है भी नहीं, कुछ दिख भी नहीं रहा। पूरे बादल बादल हो रखे हैं। हमारे नीचे आते इतनी अच्छी बारिश स्टार्ट हो गई। हमने रेंट में ले लिया स्कूटर। आज हम स्कूटर में घूमेंगे आज और कल। पहली बार मैं लेफ़्ट साइड चलाने वाला हूँ। बस ये ध्यान रखना है कहीं मैं कंफ्यूज होके कहीं और ना पाड़ दूँ। बाकी सब सही है। चलो आ जाओ। तो भाई बड़ा मज़ा आया विदेश में एक्टिवा चला के। मस्त मस्त व्यू था। आराम से आ रहे थे। और अब हम आए हमारी नेक्स्ट डेस्टिनेशन। अभी हम आए यहाँ पे एशियन पार्क सनवर्ल्ड में। ये रहा पीछे अगर दिख रहा हो तो। मैं टिकट विकेट लेके आगे दिखाता हूँ कैसे रहेगा। मुझे वैसे जाइंट व्हील से मतलब हाइट से बहुत डर लगता है, बट ट्राई करना चाहिए। जैसे वो नीचे आता है ना, जैसे नीचे आता है उससे नहीं। ओ मैडम, ये धीरे धीरे आएगा, ये कुछ जल्दी जल्दी नहीं आएगा। ये है वो जाइंट व्हील। बड़ी ये कोई क्या फास्ट नहीं आएगा, हल्की हल्की धीरे धीरे से आएगा ना। ऐसा कुछ नहीं है, धीरे धीरे आएगा। तो मजा नहीं आएगा। अरे तो सिटी का व्यू मिलेगा ना। पूरा का पूरा खाली पड़ा है। ये सबसे सही टाइम है यहाँ पे आने का। कोई भी नहीं है यहाँ पे खाने वाने का। यहाँ पे भी पूरा भरा हुआ। आई थिंक यहाँ पे खाने वाने का। आपको पता है अपने उधर अगर कहीं घूमने जाए ना, हमें बड़ी मुश्किल से 1 या 2 उधर मिलेंगे ना, है ना। और उसी में मतलब सब खाएंगे। यहाँ पे तो हर दूसरी जगह पे खाने का और पानी नहीं है यहाँ पे कहीं। पानी बाकी सब चीजों से महंगा है। पानी कोई नहीं रखता। बियर सस्ती है, पानी महंगा है। फाइनली हम जा रहे हैं। थैंक यू।
इसके बाद नेक्स्ट हमारा है और हम एकदम टॉप में होंगे। एक चीज जो हमने नोटिस की है मैंने संध्या ने, जब भी हम घूमने जाते हैं जिस भी जगह जाते हैं ना, ऑल दोस पीपल हु आर वर्किंग ओवर देयर, द स्टाफ मेंबर, दे विल बी सो स्वीट, दे विल बी हैविंग द स्माइल ऑन देयर फेस, इतनी स्वीट है, समझ नहीं आता कि उनको सब बाय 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 करते तो इतने अच्छे से हाय बोलेंगे, बाय बोलेंगे, बाय। इतने स्वीट कौन होता है? पीपल ओवर हियर, या दे आर वेरी वेलकमिंग, वेरी स्वीट, वेरी केयरिंग। And for us, touch wood, till now everyone has been so great and so Yeah. helpful. The taxi guys, the hotel guys, all the guys who are working over here, they have been like so sweet. Yeah, very sweet. ऐसे नहाना चाहिए एक्चुअली, ये बहुत बाथरूम में होना चाहिए। प्यारा प्यारा लग रहा है ना? तो सही में बहुत अच्छा था एकदम। So this Asian Park Sunworld is a must visit for those people who are coming for a vacation along with their kids, because they will definitely love it. यहाँ पे इतनी अच्छी जगह है, not only for kids actually, आप लोग भी enjoy कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारी activities करने की भी चीज़ हैं, आप relax भी कर सकते हो। On our way back to the hotel, we took a long route to check out the night and street life of the city. Today is day 5 and also our last day in Da Nang, and before we leave there is one more place to explore, and that is Marble Mountain. ऊपर चढ़ते चढ़ते मेरे तो बैंड बज गई। अब जाके थोड़ी सी रात मिली। ये अच्छा है ना कि यहाँ पे कुछ ऐसे नहीं बोलते पार्किंग के पैसे लो, ये अपनी गाड़ी पार्क करते हैं और आने के बाद बस ऐसे बोलते कि कुछ ले लो हमसे। साथ में ये सब भी बहुत कुछ है खरीदने के कुछ लिए। भी ले लो, चाहे पानी की बोतल ही ले लो। As we end this video, we also complete our stay in Da Nang and will be moving to the next destination, that is Hoi An.
Till then, if you like our video, then please like, share and subscribe. And thank you so much for watching. See you in the next video.